हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल टिप्स में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं वापस आपके लिए एक नया अच्छा बेहतरीन वीडियो लेके आया हूँ। वो वीडियो में आपको समझ में आता रहेगा ये वीडियो देख के कि आज मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। अगर नहीं मालूम पड़ा तो फिर से बता देता हूँ कि आज मैं आपको बताऊँगा कि पीसी असेंबल कैसे करते। ये मालूम होना आज के ज़माने में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। उसके लिए क्या क्या लगेगा, कौन सी चीज़ें लगेगी, तो मैं स्टार्ट करता हूँ। पहले तो मैंने लिया हुआ ये मदरबोर्ड है ब्लू कलर का, ये ज़ेब्रोनिक कंपनी का है, मैंने लिया हुआ है। उसके बाद उसके ऊपर बैठने वाला ये सब प्रोसेसर है, ये ड्यूल कोर का प्रोसेसर है। उसके बाद लगेगी ये रैम, ये मेरे पास DDR2 का रैम है। और उसके बाद ये CPU फ़ैन है। ये मदरबोर्ड के ऊपर तीनों भी चीज़ें मदरबोर्ड के ऊपर बैठती है। उसके बाद लगेगी हार्ड डिस्क, जिसमें का पूरा स्टोरेज होगा, जो कोई डेटा रहेगा तो इसमें ही सेव होता है। उसके बाद ये लगेगा कि ये केबल है। ये केबल क्या है? ये केबल साटा केबल है। ये केबल क्या करती है? तो ये केबल मदरबोर्ड को हार्ड डिस्क से कनेक्ट करती है। सब डेटा ट्रांसफ़र होने में ये सब केबल मदद करती है। उसके बाद लगेगा ये पावर सप्लाई। ठीक है, पावर सप्लाई के बाद अपने को चाहिए ये सब किस में बैठेगा, तो अपने को बॉक्स चाहिए। ये मेरे पास कैबिनेट है सर्कल का, ये कैबिनेट लो। ये अपने पास कितना चीज़ें लगेगा? एक कैबिनेट, 2 पावर सप्लाई, 3 CPU फ़ैन, उसके बाद रैम, ये प्रोसेसर, उसके बाद मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क और ये पावर केबल। तो ये इतनी चीज़ें अपने को अभी चाहिए। तो उसके बाद अभी मैं चालू करूँगा कि इसको कैसे अपने पीसी में बिठा दें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये मैं अभी बताऊँगा कि ये सब जो चीज़ें हैं वो अपने बोर्ड पे कैसे बिठा दें। ये रैम हो गया, ये प्रोसेसर हो गया, ये केबल और ये CPU का, इसको कैसे बिठाने का अपने बोर्ड पे। तो मैं बताऊंगा कि कैसे बैठा दें। तो पहले ये एक चीज़ है रैम। पहले तो आपको सबसे फर्स्ट वाला क्या बिठाना है, तो ये रहेगा ये प्रोसेसर। तो आपको कैसे बिठाना है, तो देखो ये इसका स्लॉट है प्रोसेसर का। तो यहाँ पे ये नॉच रहता है, इसको यहाँ से इसको दबा के खींच के तो ऐसा ऊपर उठाओ। उसके बाद ये उसका लॉक रहता है, यहाँ से उसको ऊपर उठा। और ये इसका ये कैसे बिठाते हैं, तो देखो आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा। तो ये देखो यहाँ पे नॉच है, ये 1 और ये 2। वैसे ही नॉच आपको प्रोसेसर भी के ऊपर भी दिखेगी। देखो ये 1 वाला, ये 2 वाला। तो आपको ये कैसे बिठाना है, ये देखो ये नॉच के ऊपर नॉच, इसके ऊपर ये नॉच। तो आपको देखो कैसे बिठाना है। तो ये आपको समझ गया कैसे लगाना है यहाँ पे। तो उसको यहाँ पे इस तरह से एकदम धीरे से, अगर ये सब पिन्स रहते हैं, इस पिन्स अगर डैमेज हो गए तो आपका पूरा बोर्ड रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत रिस्की है। ये पिन्स चेंज नहीं होते, ये स्लॉट भी चेंज नहीं होता, तो पूरा मदरबोर्ड आपको नया लेना पड़ेगा। तो उसके लिए तो क्या करना पड़ेगा, तो ये देखो यहाँ पे उसको रख के बराबर कोने में रखो उसको, ये वाले, और इसको धीरे धीरे छोड़ दो। छोड़ेंगे अच्छे से रखो उसको, धीरे धीरे यहाँ से उसको पकड़ के बराबर रखो। तो ये देखो ये नॉच के ऊपर नॉच बैठ चुकी है, और ये भी इसका हो गया। ये देखो ये प्रॉपर बैठ गया है। उसके बाद अब क्या करना है, ये जो फ्लैप है इसको बंद करना है। उसके बाद ये जो चीज़ है, तो ये यहाँ पे इसको दबाना है। पहले प्रोसेसर अच्छे से बैठा है या नहीं, ये दबाने से पहले देख लो। अगर बैठा है तभी ये नीचे करके उसको दबाओ। दबाने के बाद थोड़ा सा हार्ड होएगा, इसको ऐसे ही साइड में लेके उसको अंदर लो और छोड़ दो। तो ये हो गया, बैठ गया उसको प्रोसेसर।
उसके ऊपर अपने को बिठाना है। ये मेरे पास रैम है, ये DDR2 का रैम है। तो ये देखो ये रैम का स्लॉट है, इसमें 1 और 2 रैम भेज सकते हैं। मेरे पास तो 1 है, 1 के ऊपर भी चलता है। अगर आपको रैम बढ़ाना है तो इसमें दूसरा रैम लगे बैठाओ। ये कैसे लगाना है, ये देखो इनके बीच में, ये देखो आपको दिखेगा कि यहाँ पे ये नॉच, तो ये इसके रैम के ऊपर भी है, वैसे ही सेम टू सेम। तो आपको देखना है कि कैसे उसको लगाते हैं। तो रैम उसको मैच करो, वैसे ही सेम टू सेम। देखो अगर ये स्लॉट में ये इधर डालो, ये कोने के कोने में, दूसरा ये कोने में डालो। डालने के बाद आपको यहाँ पे वो बराबर से अटैच हो जाएगा। तो उसके बाद क्या करना है, ये एक साइड दबाना है और ये इसको दबाना यहाँ से, और ये यहाँ से दूसरे को दबाना है, तो ये लॉक हो जाएगा। अगर लॉक नहीं हुआ तो यहाँ से उसको दबाओ और एक बार, यहाँ से भी और एक बार उसको दबाने के बाद अपने पास अभी क्या चीज़ बची हुई है, तो जो है ये CPU फैन, इसको बैठाना है। तो ये यहाँ पे बैठाना है। ये देखो यहाँ पे होल से 1 2 3 और ये 4। तो इसको भी देखो, अब देखेंगे तो इसको भी 4 स्क्रू है वो लॉक होते हैं इसके अंदर बराबर जाके। तो बिठाने से पहले आपको ज़रा ये देखना पड़ेगा कि अपने को उसका फ़ैन का ये जो पिन है उसके बाजू में, प्रोसीजर के बाजू में किधर तो CPU फैन का रहेगा। तो ये आपको दिख रहा है कि ये CPU फैन यहाँ पे लिखा होगा CPU F। तो यहाँ पे वो लगता है। तो उसका ज़रिया देखिए, अगर आप ऐसे बिठाएंगे तो ये वायर यहाँ तक नहीं पहुँचेगा। इसके वजह से जो जैसा वायर पूछेगा वैसे उसको अरेंज करो। तो ये यहाँ से रखेंगे तो यहाँ से ये वायर अच्छे से यहाँ पर जाएगा। तो यहाँ पे उसको यहाँ पे रखो। ये स्क्रू उसको, ये सब स्क्रू होते हाथ से भी टच सकते, स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत नहीं है। उसको ऐसे ऊपर उठाओ। ये एरो सब जो एरो है, जो ये साइड में सबका एरो ये साइड में लाओ, अंदर के साइड में। बाद में धीरे धीरे से एक एक होल में जो दिख रहा है आपको, एक एक होल में आपको उसको प्रेस करेंगे। देखिए यहाँ पे साइड में लाके उसको खींच के ऐसा, तो ये साइड में लाओ, बराबर होल के ऊपर लेके उसको दबाना। ये एक वन साइड हो गया। इसको भी ऊपर उठा के ये साइड में लो और यहाँ से होल के ऊपर जाके बैठ गया। दूसरा भी हो गया। ये भी इसका भी वैसे ही करो, ऊपर करके उसको ये साइड में लाओ, होल के ऊपर देखो ये जाता है। तो ये होल के ऊपर बराबर लेके जाके उसको दबाओ, ये साइड में लेके ये बैठ गया। और ये लास्ट वाला बाकी है, उसका भी वैसा ही करो। उसको खींच के ऊपर लो, जो अंदर का होल है उसको ऊपर लेके जाओ और दबा दो। ये अपना CPU फैन फिट हो गया इसके अंदर। उसके बाद अपना ये हो गया। ये बाकी है, ये लगाने का, कैसे लगाने का। ये देखो इधर ये इसका ये लॉक है, और वैसे लॉक आपको यहाँ पर भी दिख रहा है। तो आपको दिख रहा है ये जो स्टैंड है ऊपर का, ये स्टैंड आपको दिखेगा। तो आपको कैसे क्या करना है, ये यहाँ से बराबर उसे लेके उसे वो स्टैंड में लगाना है। यहाँ पर भी नीचे भी आपको 4 पिन्स मिलेंगी, यहाँ पर भी आपको 4 होल मिलेंगे। तो कुछ प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं होगी लगाने में। तो बराबर से उसको लगाना है। और तो उसको प्रेस करो। ये देखो अपना जो केबल है बैठ गया बराबर से। दिख रहा है। तो अपना ये मदरबोर्ड रेडी हो गया है। तो उसको कुछ भी लगाना नहीं है एक्सटर्नली या अपनी। तो
आपको बता देता हूँ कि इसके ऊपर और क्या क्या लगेगा। ये अपने पास ये पावर सप्लाई है, ये जो मेन चीज़ रहती है ये एक और ये दो चीज़ें, ये दो चीज़ें क्या करती है, पावर का बोर्ड को पावर सप्लाई करती है। जो जो कनेक्टर रहता है किसी किसी ये पावर सप्लाई को 20 पिन का रहता है, किसी को 24 का, और ये मदरबोर्ड को भी किसी किसी में 20 पिन का रहता है, किसी को 24 पिन का। तो ये 24 पिन का लगेगा यहाँ पे, और उसके बाद अगर सेकंड पावर सप्लाई तो ये 4 पिन का रहता है, ये बैठ का यहाँ पे, किसी किसी के पीछे में यहाँ पे रहता है, किसी के यहाँ पे बाजू बाजू में रहता है, दिखा दो। ये जो है ये सब पावर, ये जो है ये क्या है, ये सब कनेक्टर है वाइट ब्लैक में। ये साटा केबल कनेक्टर है, ये नॉर्मल कनेक्टर है। ये क्या करता है, आपके हार्ड डिस्क को, डी डायरेक्टर को, सबको ये पावर देता है। तो आपको कहाँ पे लगाना है, ये हार्ड डिस्क रहेगा। तो ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा रहेगा। देखो ये जो बड़ा वाला कनेक्टर है, इसमें क्या लगेगा, वो कौन सी केबल लगेगी, तो ये जो वाली पतली सा जप्टी वाली केबल है, ये जो है वो केबल यहाँ पे लगेगी। और अपने पास, और यहाँ ये जो है ये साटा केबल का, जो मैं पहले बताया था वैसा है। तो ये केबल यहाँ पे है मेरे पास, देखो ये वाला केबल, ये वाला केबल है मेरे पास अभी। तो ये केबल यहाँ पे, तो यहाँ पे लगेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसेस। अभी कैबिनेट में बिठाना है आपको अपने को, तो ज़रा गौर से देखिए। तो आप देखेंगे कि ये मैंने कैबिनेट लिया हुआ है, तो उसका ये यहाँ पे फ्लैप रहता है, वो फ्लैप मैंने खोला हुआ है। तो आपको ऐसे नीचे करेंगे उसको, तो यहाँ पे देखो आपको पूरा खाली मिलेगा। तो फर्स्ट आपको क्या करना है, इसमें ये जो मेरे पास पावर सप्लाई ये बिठाना है। तो कैसे बिठाना है, तो ये सब जो लिखा है ये एसी, तो ये ऊपर होना चाहिए, जो नॉर्मल रहता है वैसा। उसको ये बाजू में आपको रखना है, रखेंगे तो आपको बराबर से उसको एडजस्ट करना है। तो ये देखो उसका ये यहाँ पे आपको दिखेगा कि इसको उठा के ये 4 स्क्रू रहते हैं, 1 2 3, ये ऊपर का 4। तो आपको बराबर से उसको स्क्रू के इधर लाना है। इसका शायद उल्टा है, तो मैंने को ये उल्टा बैठाना पड़ेगा। देखो ये अभी स्क्रू मैच कर रहा है इसको, ये जो स्क्रू यहाँ पे ये वाला, तो मैं ये स्क्रू बिठा के रखता हूँ। तो ये मैंने स्क्रू लगा दिया है, तो उसको फिट करते हैं। तो ये बैठ गया, पावर कनेक्टर तो बैठ गया है। उसके बाद अपने को क्या बिठाना है, ये सब वायर्स वगैरह रहेंगे, उसको एक साइड में लोगों, ये अभी अपने को लगेगा ही नहीं। उसके बाद इसके ऊपर अब ये जो दिख रहा है स्क्रू, इसके ऊपर आपको मदरबोर्ड बिठाना है। तो ये सबसे पहले आपको जब नए बोर्ड लेंगे, नया बोर्ड, तो उसके साथ ये ऐसा शीट आपको मिलेगा मदरबोर्ड के नीचे। तो आपको उसको यूज़ करना है, क्योंकि क्या होता है मदरबोर्ड के नीचे, आपको बताता हूँ कि ये सब पिन्स रहते हैं इसके नीचे। तो ये पिन्स क्या होते हैं, कभी कभी क्या होता है यहाँ पे जो मेटल का इसको टच करते हैं और कुछ प्रॉब्लम हो जाती है जो अपने को समझ में नहीं आती। तो इसके लिए ये इसको लगा दो। तो ये देखो इसको अच्छे से के होल्स के ऊपर होल्स लगा के उसको दबा के अपने आप उसको होल्स हो जाएंगे। मैंने पहले से करके रखे हैं।
उसके बाद आपको आएगा कि ये बोर्ड है, ये कैसे बिठाना है। तो ये आपको प्लेट आएगा बोर्ड के साथ, ऐसा प्लेट आपको बराबर लगाने का है ये बोर्ड के हिसाब से। तो बाद में फिर अपने जो रेडी बोर्ड किया है उसको ऐसे इसकी शीट के ऊपर रख दो। और उसके बाद ये जो बोर्ड है उसको ऐसे उठा के यहाँ पे अंदर डालो। और ये जो यहाँ पे को दिखेंगे कि सब चीज़ें उसके बाहर आ रही है। जो ये जो है ये डिस्प्ले का USB, ये माउस वगैरह का दबाएंगे अच्छे से, तो ध्यान से दबाओ। ये देखो प्रॉपर अभी सब चीज़ें बाहर आ गई है। तो अभी अपना बोर्ड अच्छे से फिट हो गया। और यहाँ पे देख लूँ जो हमने स्क्रू लगाया हुआ है यहाँ पे, वो स्क्रू देखो बराबर आ रहा है क्या, मतलब वो बराबर फिट हो गया ये बाहर। तो ये बिठाने के बाद अपने को क्या करना है, ये जब जो कुछ स्क्रूज़ है तो उसके ऊपर आपको अपने को स्क्रू लगाना है। हमें स्क्रू लगा लेता है। तो उसके बाद अपने को क्या लगेगा कि ये मेरे पास हार्ड डिस्क है, उसको कैसे लगाना है। यहाँ पे ये देखो ये सब दिख रहा है, ये जो स्लॉट है इसके बीच में लगाना है। ये जो नॉच है ये इनके बीच में ये डालना है ऐसे। तो कैसे डालना है, तो ये सब जो कनेक्शन है उसको बाहर रखना है, इसको अंदर मत डालो। ये देखो इसको यहाँ से यहाँ पे बराबर रख के उसको ऐसे दबा, तो कैसेट जैसा अंदर जाएगा। क्या कहने के बाद इसका जो स्क्रू रहता है, ये देखो यहाँ पे स्क्रू रहता है, उसको स्क्रू बराबर यहाँ पे उसको लाओ, उसको मैच करो अच्छे से। और उसके बाद उसको स्क्रू लगा के फिट कर दो। तो मैंने ये हार्ड डिस्क यहाँ पे फिट कर दिया। उसके बाद अपने क्या करना है कि जो केबल्स थे जो मैंने अंदर डाले थे बाहर निकाले हुए, क्या कैसे करना है। अभी देखो इसके ऊपर लिखा है, क्या लिखा है, एक केबल लो, इसके ऊपर लिखा है ऑडियो। ठीक है, ये ऑडियो कहाँ पे लगाना है, तो यहाँ पे देखो उसको आपको देख के मालूम पड़ेगा कि ये सब पिन से उसके बीच में एक बाकी है। तो यहाँ पर भी वैसा यहाँ पे भी लिखा नहीं है ऑडियो करके, मगर ये ऑडियो जैक का है ये वाला। यहाँ पे देखो उसको, यहाँ पे उसको टच करो और बराबर अंदर जाएगा। ये ऑडियो का हो गया। उसके बाद दूसरा पिन से ये है, ये मैंने लिया बड़ा वाला, इसके ऊपर लिखा है USB यहाँ पे लिखा है किधर, ये इधर देखो यहाँ पे USB लिखा हुआ है। तो ये देखो यहाँ पे वो उसको उसके नॉच देख के उसको बराबर से लगा लो। नाम बाहर रखना चाहिए, अंदर रखेंगे तो लगेगा नहीं। उसके बाद बाकी क्या क्या पिन बचा हुआ है, ये पावर का, ये रिस्टार्ट का, और ये LED का है, और ये हार्ड डिस्क LED का। तो अपने को कहाँ पे लगाना है, तो यहाँ पे देखो उसका ये है, ये उसका कनेक्टर है। उसके बाजू में यहाँ पे दिखा हुआ है, किसी बाजू में लिखा रहता है, देखो उसके बाजू में लिखा हुआ है यहाँ पे देखो लिखा हुआ है हार्ड डिस्क LED रीसेट मतलब रिस्टार्ट। उसके अंदर लिखा है ये पावर और LED, मतलब आपको जो पिन दिखा है वैसे लगाना है, वैसे लगाना है, सबसे पहले लगाना है जो अंदर के साइड में जो पिन है वो लगाने के। तो ये पावर का किधर है, ये पावर का किधर, ये अंदर के साइड में, मतलब किधर लगाना है, ये अंदर के साइड में, ये जो वाला नॉच है यहाँ पे उसको लगाना है। उसके बाद ये रिस्टार्ट का अपने किधर दिखाया था, ये बाजू में रिस्टार्ट का।
तो उसको लगाना है यहाँ पर, ये उसके बराबर बाजू में। उसके बाद अपने को कौन सा चाहिए, हार्ड डिस्क एलईडी का, ये लगाना है यहाँ पे। जैसे जैसे बोला है वैसे लगाओ, कुछ दिक्कत नहीं है, एकदम इजी है। तो अपनी सब चीज़ें हो गई है। फ़िलहाल एक थोड़ी चीज़ें बाकी है। हार्ड डिस्क को कनेक्ट करना है, इसको पावर सप्लाई देना है, हार्ड डिस्क को पावर सप्लाई देना है, ये चीज़ें बाकी बना हुई है। तो मैं ये SATA केबल लेकर लिया, वो ये कहाँ पे लगाना है ये आपको देखो, आपको दिखेगा कि एक यहाँ पे वैसे ही सेम टू सेम लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये जो है इसको लगाना है। तो उसको यहाँ पे उसको नॉच है, जैसे नॉच उसको यहाँ पे भी, तो उसको बराबर लगाना है उसका। और दूसरा जो है वो उसके ऊपर के साइड में, जो आपको पहले दिखा था वहाँ पे लगाना है। और उसके बाद ये जो सब पिन से आप अपने को लेने का है, ये पावर का साइड में रख दो, लास्ट में लगाएंगे। उसके बाद ये जो पिन है जो सिम देखने का है, उसको ऐसे रखना है, यहाँ पे उसको लगाना है। ये अपनी हो गई हार्ड डिस्क कनेक्ट। उसके बाद अपना और तो ये है, मगर अभी उसका कुछ काम नहीं। अगर कुछ मेरे पास DVD राइटर है, मगर अभी मैं कनेक्ट नहीं करूँगा। तो ये पावर सप्लाई, इसको बराबर ऐसे रखो साइड बाय साइड, और उसको बराबर ही देखो, यहाँ भी इसका लॉक है। यहाँ पर भी आपको दिखेगा कि ये जो लॉक है यहाँ पे, तो लॉक का साइड ये बाजू रखना है, ऐसे कैसे करके। तो उसको बराबर रख के 24 स्क्रीन का उसको बराबर रखना है, ये ऑटोमेटिक अंदर जाएगा। उसको दबाना है, तो ये दबाने के बाद अपने को दूसरा सेकेंडरी पावर सप्लाई देना है। उसको भी वैसा ही यहाँ पे नॉच है, उसको भी वहाँ पर भी है, तो उसको बराबर वो बाहर रखना है, लगाना है। तो यहाँ भी अपना ये परफेक्ट हो गया। ये केबल थोड़ा साइड में लो, नहीं तो ये फ़ैन के अंदर जाएगा तो फ़ैन घूमेगा नहीं और आपका कूलिंग नहीं होएगा। तो अभी अपना प्रॉपर सब हो गया है, एक बार चेक कर लो ठीक से। उसके बाद अपना हो गया। उसके बाद लगाना है ढक्कन। ढक्कन का ये ऐसा फ्लैप वाला बाजू बाहर रखना है, फोल्ड वाला, और उसको यहाँ पे बराबर ये जो तो यहाँ पे वो ढक्कन लगाना है। तो यहाँ भी मैंने ढक्कन लगा के डिस्प्ले के बाजू में रखा हुआ है। तो अभी ये आपको अपने को कनेक्ट करना है। तो इसको यहाँ पे आप देखो, जो मैंने दिखाया था पहले, यहाँ पे देखो सब कनेक्शन है। ये डिस्प्ले से मैंने वायर निकाला हुआ है। तो एक तो है ये अपने को दो केबल लगेगा, एक तो पावर केबल और ये पीछे केबल जो मैंने पीछे लगाया हुआ, आपको मालूम पड़ जाएगा देख के कैसे लगाना है। तो देखो ये सबसे पहले लगाना है अपने को। ये पावर केबल कभी भी लास्ट में लगाओ अगर कुछ पीसी कनेक्ट करते रहेंगे। तो इसका ये नॉच है, यहाँ पे ब्लू कलर का है, ये देखो। इसको बराबर देख के इसको एडजस्ट करके लगा लो। उसका स्क्रू है, उसको ये स्क्रू घुमा के टाइट कर लो। इसके बाद अपने को ये दो कीबोर्ड और माउस का लगाना है। ये USB केबल यहाँ पे लगेगा, और ये यहाँ पे देखो, यहाँ पे कलर जैसा है, ये सेम कलर में लगा लो। उसके बाद लास्ट में ये पावर केबल लगा लो, यहाँ पे ऐसे जाएगा। बराबर एडजस्ट करके ये अपना कनेक्ट हो गया। इसको स्विच ऑन करो। ये अभी मैंने कनेक्ट किया हुआ है। इसको जैसे इसकी ये पावर है, इसको दबाओ।
अंदर का फैन घूमने लगेगा। डिस्प्ले मेरा ऑन हो गया। ये देखिए तो मेरा डिस्प्ले आ गया। विंडोज 7 ये पहले से मैंने ऑपरेटिंग सिस्टम डाला हुआ है। इसे जस्ट आपको मैं असेंबल करके दिखाया। अगर ओएस कैसे डालते हैं ये आपको सीखना है तो प्लीज़ कमेंट में लिख दीजिए, मैं उसका भी वीडियो आपको बना दूंगा। ये अभी मेरा पीछे अभी चालू हो गया। तो ये वीडियो में इतना ही है। तो बेस्ट ऑफ लक, ये ऐसे असेंबल करो, सीखो। और प्लीज़ मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे नए वीडियो लेके आता हूँ। तो प्लीज़ बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब करो, बेल आइकन के ऊपर क्लिक करो और लाइक करना ना भूलें। और कुछ भी डाउट रहेंगे वो कमेंट्स में लिख दो, मैं उसका सॉल्यूशन आपको दे दूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। चलो बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।